नमस्कार, मैं डॉक्टर राहुल कुमार द्विवेदी, आप सभी का सीनियर हेल्थ एंड लाइफ स्टाइल कंसल्टेंट। आपका अपना सीतामढ़ी पोषण एवं प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र। हमारा पता है खरका रोड, वार्ड नंबर 19, सीतामढ़ी, पानी टंकी के सामने गली। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि स्वास्थ्य जागरूकता मिशन के तहत मैं प्रतिदिन आप सभी को स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करने के लिए संकल्पित हूँ। इसीलिए एक छोटा सा टिप्स प्रतिदिन देता आ रहा हूँ बरसों से अपने फेसबुक, व्हाट्सएप और यूट्यूब के माध्यम से। इसी क्रम में आज भी फिर एक छोटा सा ही टिप्स लेकर आया हूँ। जैसा कि आप सभी हल्दी वाला दूध कोरोना काल में सभी लोग पीते आ रहे हैं और कुछ लोग पीते भी, परंतु इसके क्या क्या लाभ हैं इसके बारे में आज मैं आप सभी को बताता हूं कि हल्दी वाला दूध, वो भी खास करके देसी गाय के दूध के साथ अगर हल्दी मिला के पीते हैं तो इससे आंत की समस्या से छुटकारा मिलता है, आंत सुरक्षित रहता है, जिससे कि हमारे पेट संबंधी सभी समस्याओं का निदान होता है, जैसे अल्सर, डायरिया, अपच, कोलाइटिस, बवासीर आदि सभी समस्याओं से हल्दी वाला दूध पीने से निजात मिलता है। धन्यवाद। आप लोग फेसबुक के माध्यम से अगर देख रहे हैं तो फिर हमारे फेसबुक चैनल को लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें। यूट्यूब के माध्यम से देखते हैं तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।